एक्सट्रीम। ये मैंने अभी ये इमरान भाई के 7 स्टार गैरेज पे बनाई। बहुत पुरानी गाड़ी थी, बहुत ख़राब थी, बहुत ही रंग लगे हुआ था, लेकिन ये अभी बने भी, देखो आप देख सकते हैं, बहुत ही सुपर स्टार लग रही है। 7 स्टार गैरेज पे मैंने बनाई है, आप देख सकते हैं इसको। तो बहुत अच्छी लगी। आपको कैसी लगती है आप देखिए अभी। और इसके बदले में मैं इमरान भाई का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता। इमरान भाई ने यह कि हमारी ये गाड़ी बना के दी है। हमारी इनकी गाड़ी है, बना के दिए और ये बहुत खुश हो चुके हैं। गाड़ी बनाई जो बहुत पुरानी गाड़ी थी है। और मैं बहुत दूर से बोले तो कन्नड़ से इधर आया हुआ औरंगाबाद ज़िले में, तो औरंगाबाद में ये गाड़ी बनाई। इतनी दूर से आके इधर इनके गैरेज पे गाड़ी बनाई। देखो आप भी आओ, आपकी कोई पुरानी गाड़ी होगी तो इनके पास लाओ, बहुत बढ़िया बना के देते। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, और हम ऐसे ही बाइक बनाते रहेंगे। जो भी अगर आपको बाइक बनानी है तो हमारे पास कॉन्टैक्ट नंबर दिए हुआ है हमारा, उस पर हमें कॉन्टैक्ट करो, हम आपकी बाइक बना के देंगे। Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have big doubts, not what I'm about, have your fucking clout. It be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel